Okay, so half part of this chapter equilibrium we have done, and this is the second half of this chapter equilibrium, that is ionic equilibrium. Okay, so what we mean by equilibrium is that whenever we are going to observe some properties like temperature, concentration, these things, the observable properties of any substance, they become constant. Okay, and equilibrium is actually achieved in a reversible process where you can reverse the reactants, the concentration of the reactants and concentration of the product. And when it has become constant, at that stage, you call that the process is in the equilibrium now. Okay, whatever change we are going to bring, that will not going to alter this equilibrium process. Okay, so in case of ionic equilibrium, ionic ka matlab kya hai yahan par? We are associated with the term ions. And you are very much familiar with the terms ions. Ions means we are talking about here the cations and the anions. Okay, so initially jo aap solid equilibrium mein padh ke aaye ho, wahan par aap reactants aur products ki baat kar rahe the. ठीक है, कि अगर मैं रिएक्टेंट की कंसेंट्रेशन इंक्रीज कर रही हूँ, रिएक्टेंट के ऊपर कोई इफेक्ट होता है तो वो कैसे इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करेगा. ओके, कैसे जो आपके प्रोडक्ट्स हैं दे विल बी गेटिंग अफेक्टेड. बट हियर वी विल बी टॉकिंग अबाउट द आयंस एंड द इक्विलिब्रियम दैट इज एस्टैब्लिश्ड बिटवीन द कैटायंस एंड द एनायंस. ओके, दैट विल बी द आयनिक इक्विलिब्रियम, दैट विल बी द आयनिक इक्विलिब्रियम. ओके, नाउ आयंस यू नो वेरी वेल कि आयंस जो है वो कब फॉर्म होते हैं. व्हेन एवर अ सब्सटेंस, लेट्स से मैं NaCl ले लेती हूँ, वी टेक सॉल्ट NaCl. एज सून एज NaCl इज टेकन इन द सॉलिड स्टेट, तब तक उसके बीच में कोई इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर सॉलिड स्टेट की केस में हमने कोई आयन जनरेशन नहीं की है. ओके, इफ आई वॉन्ट टू सी द टर्म आयनिक इक्विलिब्रियम इन केस ऑफ सॉलिड NaCl, देन we will say that here because there is no liberation of the cations and the anions at this stage. So when I am going to add some water into it, only then it is going to split into some of the ions. Okay, so that means whenever we are associated with the term ionic equilibrium, that will need either an aqueous solution. कंडीशन जो है वो हमारी क्या है कि एक एक्वा सॉल्यूशन होना जरूरी है. एंड सेकंड वन इज दैट द रिएक्टेंट और व्हाटएवर द थिंग वी आर टेकिंग दैट शुड बी प्रेजेंट इन द मोल्टन स्टेट. ओके, बिकॉज़ द थिंग दैट वी आर टेकिंग इन द सॉलिड स्टेट दैट इज नॉट गोइंग टू शो द इक्विलिब्रियम, बिकॉज़ हियर द आयंस आर नॉट जनरेटेड एट दिस प्रोसेस. द आयंस विल ओनली बी जनरेटेड इफ यू आर हैविंग द एक्वा सॉल्यूशन of that particular substance or if the substance is present in the molten state. ठीक है, तो ये आप lower classes से भी पढ़ के आते हो, आप 10th में भी पढ़ के आए हो, right? कि जब आप water की electrolysis करते हो bypassing the electric current, okay? Only then the ion generation will be there. As it is, जब आप as it is किसी चीज को रख रहे हो और उसमें पानी नहीं add करते हो, okay? Then it don't lead to the formation of ion. So in the same way मेरे पास जैसे यहाँ पे मैंने सॉल्ट लिया है, आई कैन टेक एनी ऑफ द एसिड, HCl ले सकती थी मैं, HNO3, सल्फ्यूरिक एसिड. ओके, आई कैन ऑल्सो टेक सम ऑफ द बेसिस लाइक NaOH, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड MgOH twice. ओके, सिमिलरली आई कैन टेक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. So any of the acid and bases, they can be used, acid, bases, salts, right? They can be used in order to show the ionic equilibrium. Now these acid, bases and salts, in general, they are termed as electrolytes. In general, they are termed as electrolytes. Okay? So electrolyte, aisa substance hai, जो कि आइदर मोल्टन स्टेट में या एक्वा स्टेट में प्रेजेंट होके ये क्या करेगा, इट विल कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. यू नो वेरी वेल कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन के लिए जो आपके आयंस है उनका मूव होना जरूरी है. ओके, सो इलेक्ट्रोलाइट एक ऐसा सब्सटेंस है, राइट? सो इट इज अ सब्सटेंस व्हिच आइदर इन द मोल्टन स्टेट और इन द एक्वा स्टेट इट इज गोइंग टू कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी. So that substances are known as electrolytes. So here
What electrolytes we are taking? We are taking either salt, we are taking either acid, or we are taking either bases. Okay, so now it will depend on these electrolytes. It will depend on the electrolyte now itself. कि ये इलेक्ट्रोलाइट जो है वो मुझे कैसे आयंस दे रहा है, ओके कैसे दे रहा है, कब ये जो है आयंस फर्निश कर रहा है, व्हेन इट इज गोइंग टू डिसोसिएट, ओके हाउ इट इज गोइंग टू डिसोसिएट एंड हाउ मेनी आयंस इट इज गोइंग टू गिव मी. सो डिपेंडिंग ऑन दिस टाइप वी हैव क्लासिफाइड आवर इलेक्ट्रोलाइट्स. So depending on this type, we have classified our electrolytes. As strong electrolytes and weak electrolytes. अब हमारे पास दो तरह के electrolytes हैं, एक strong electrolyte है और एक weak electrolytes है. Okay? And you are familiar with the term strong or weak. ओके आप ये लास्ट टाइम भी 10th के चैप्टर्स में पढ़ के आए हो, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेसिस, राइट, वीक एसिड वीक बेसिस. तो स्ट्रॉन्ग और वीक इलेक्ट्रोलाइट्स का मतलब यहाँ पर हम किससे लेते हैं, वी विल बी सीइंग देयर एक्सटेंट ऑफ आयोनाइजेशन और देयर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन. ओके सो हाउ much they will be going to dissociate when they are present in their molten state or in their aqueous state. ठीक है, ये हमें कितने आयंस जो हैं वो दे रहे हैं, किस हद तक ये अपने आप को आयनिक फॉर्म में क्या कर रहे हैं, डिसोसिएट कर रहे हैं, that will be giving you its extent of dissociation, its degree of dissociation, and we will be classifying such electrolytes as weak electrolytes and strong electrolytes. तो जैसे आप स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हो, स्ट्रॉन्ग बेस कहते हो, उसमें आप ये कहते हो हियर द कंप्लीट आयोनाइजेशन विल टेक प्लेस. राइट, दिस इज द थिंग कि यहां पर जो भी मैं एसिड बेस या सॉल्ट ले रही हूं वो कंप्लीटली क्या कर जाएगा, वो कंप्लीटली अपने आप को ब्रेक करेगा आयंस में. Okay, and we will be getting a variety of ions or many number of ions. But for the weak electrolytes, they will undergo. They can be weakly ionized. Okay, or you can say they can be ionized to small extent. Kam jo hai wo ionic form mein convert karenge apne aap. Right, so depending on these types, right? We will be seeing कि कौन सा जो है वो ज्यादा आपको आयंस दे रहा है और कौन सा जो है वो कम दे रहा है. Is this clear till now? Right? अगर कोई substance जो है वो आपको electrolyte नहीं दे रही है, if the substance is not giving you any of the ions, then that substance is known as non-electrolyte. तो अगर आपके पास कोई आयंस नहीं जनरेट होते हैं तो that substance will be a non-electrolyte. But electrolytes, they will be furnishing ions when they are present in their aqueous or their molten state, but not in the solid state. Solid state में वो आपको ions नहीं देंगे. Again वही चीज हो जाती है कि एक दूसरे को तोड़ना है, ठीक है. Solid state में forces of attraction ज्यादा होती हैं, तो that's why the ionic movement is restricted in the solid state. But that can be easily done in the molten and the, you can say, the next state, aqueous state. ठीक है, एक्वस स्टेट में भी हम ये कहते हैं कि जो आपका आयनाइजेशन का एक्सटेंट है वो ज्यादा होता है. ओके सी, लाइक आई टोल्ड यू द एग्जांपल ऑफ NaCl. डिसोसिएशन और आयनाइजेशन क्या होता है? डिसोसिएशन इज व्हाट? डिसोसिएट मींस टूटना. ओके नाउ जब ये टूट जाते हैं NaCl और अपने आयंस में, Na पॉजिटिव एंड Cl नेगेटिव में, नाउ देयर इज ईच एंड एवरी चांस कि ये दोबारा से कंबाइन करके दोबारा से NaCl बना दे. ओके बट देयर आयनिक मोशन, द आयनिक मोशन इज गाइडेड बाय द OH एंड द H नेगेटिव आयंस दैट आर प्रेजेंट इन द वाटर. तो जब तक आपके सॉल्यूशन में ये OH नेगेटिव आयंस हैं जो पानी में से आए हैं और ये H पॉजिटिव आयन है, ओके दे विल कीप देम इन द आयनिक स्टेट.
तो ये इनको उनकी आयनिक स्टेट में रिटेन करके रखेंगे. ओके, सो मोर ओवर डिसोसिएशन और आयनाइजेशन जो है वो सेम ही कंटेक्स्ट में हम कहते हैं. डिसोसिएशन का मतलब होता है टूटना. जब वो टूट जाते हैं तो उनको उनकी आयनिक स्टेट में, उनको उनकी चार्ज स्टेट में, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज स्टेट में रिटेन करना भी जरूरी है. ओके, एंड दैट इज द डिग्री ऑफ आयनाइजेशन, कि वो कितना जो है अपने आप को एज आयनिक स्पीशीज जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं. सिंस आई हैव टोल्ड यू द कंसेप्ट ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट एंड वीक इलेक्ट्रोलाइट. ओके, सो डिपेंडिंग ऑन दिस टाइप कि कोई अपने आप को कितना आयोनाइज जो है वो कर सकता है, राइट. सो हेयर वी आर गोइंग टू इंट्रोड्यूस अ टर्म दैट इज अल्फा, वेयर अल्फा इज गोइंग टू रिप्रेजेंट द एक्सटेंट और डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन. वेयर अल्फा इज गोइंग टू रिप्रेजेंट द एक्सटेंट और डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन. ओके, तो डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन देखो, अब डिग्री ऑफ आयनाइजेशन हमें क्या बताती है. आयनाइजेशन में मैं यही देख रही हूँ कि मैंने मेरे कितने आयंस जो हैं या मेरी कितनी चीज जो है वो आयंस में कन्वर्ट हो रही है. ओके, सो दिस इज द फैक्टर डिग्री ऑफ आयनाइजेशन. दैट मीन्स द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दैट चेंज्ड इनटू आयंस मेरे कितने मॉलिक्यूल्स जो हैं, ओके, हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स ऑफ दैट इलेक्ट्रोलाइट दे चेंज्ड इनटू आयंस ओवर टोटल मॉलिक्यूल्स ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, ओवर टोटल मॉलिक्यूल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट. यही होगा कि मैंने टोटल कितने लिए थे और उसमें से कितने जो हैं वो चेंज हो गए हैं आयंस में, यही बताएगा डिग्री ऑफ आयनाइजेशन. ओके, एंड फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, अगर मैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स की बात करूं तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए जो अल्फा की वैल्यू आती है डेट इज वन. भाई क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स में हम यही कहते हैं कि जो सारे के सारे आयंस हैं दे विल बी गेटिंग स्प्लिटेड. ओके, ऑल द मॉलिक्यूल्स ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट दे विल बी गेटिंग स्प्लिटेड इनटू देयर रिस्पेक्टिव आयंस. तो टोटल में सपोज अगर मैंने 10 मॉलिक्यूल्स लिए हैं तो 10 के 10 ही तो स्प्लिट कर गए, तो 10 बाय 10 इट विल बी गिविंग यू 1. ओके, सो दैट्स व्हाई अल्फा विल ऑलवेज बी 1 फॉर द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, बिकॉज देयर इज नो कंसेप्ट ऑफ नॉन आयोनाइजेशन. यहाँ पर जितने आप लोगे वो सारे के सारे जो हैं वो आयंस में चेंज हो जाएंगे. ओके, बट द कंसेप्ट इज नॉट सेम फॉर द वीक इलेक्ट्रोलाइट्स, क्योंकि हम पढ़ के आए हैं कि जो वीक इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उनकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन या डिग्री ऑफ जो डिसोसिएशन है वो कम होगी एज कम्पेयर टू द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट. यहाँ पर सपोज इफ आई टेक द एग्जांपल ऑफ एसिटिक एसिड, तो हेयर देयर इज नो कंप्लीट डिसोसिएशन एंड यू कैन से आई हैव पुट एंड यू कैन सी हेयर आई हैव पुट एन इक्विलिब्रियम साइन. मैंने यहाँ पर इक्विलिब्रियम साइन डाला है. ओके, सो इक्विलिब्रियम साइन इज रिप्रेजेंटिंग दैट दीज आयंस दे आर नॉट एक्चुअली स्प्लिटेड टू फुल एक्सटेंट, राइट, एंड दीज अनआयोनाइज्ड एंड दीज अनआयोनाइज्ड एंड द आयोनाइज्ड मॉलिक्यूल्स दे आर इन इक्विलिब्रियम स्टेट विद ईच अदर. सो एट ईच एंड एवरी पॉइंट दे विल बी इक्विलिब्रियम विद ईच अदर. तो क्योंकि ये कम्प्लीटली आयोनाइज नहीं हुए हैं, इनकी हर एक पॉइंट पे यही टेंडेंसी होगी कि ये दोबारा कंबाइन करके क्या दे दें, एसिटिक एसिड बना दें. सो हेयर फ्रॉम हेयर द मेन टॉपिक द आयनिक इक्विलिब्रियम, दैट मींस दीज आयंस दे विल बी इक्विलिब्रियम विद ईच अदर एंड दिस इक्विलिब्रियम इट विल बी ओनली एस्टेब्लिश्ड इन केस ऑफ वीक इलेक्ट्रोलाइट्स. ओके, तो हमने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स की बात नहीं करनी है क्योंकि स्ट्रॉन्ग ने तो कंप्लीटली डिसोसिएट करके आपको वन वैल्यू दे ही देनी है. ओके, सो आयनिक इक्विलिब्रियम हेयर इट बेसिकली इज एस्टैब्लिश्ड इन द वीक इलेक्ट्रोलाइट्स वेयर देयर इज द इक्विलिब्रियम प्रेजेंट बिटवीन द अनआयोनाइज्ड एंड द आयोनाइज्ड मॉलिक्यूल.
तो जो नहीं टूटे हैं और जो टूटे हुए हैं आयंस में, उन दोनों के बीच में देयर इज वन पॉसिबिलिटी, देयर इज वन इक्विलिब्रियम दैट विच कैन बी मूव अकॉर्डिंग टू द सर्टेन कंडीशंस. ओके, इज दिस क्लियर? सो इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द आयनिक इक्विलिब्रियम इन वीक इलेक्ट्रोलाइट्स. हाँ जी, यहां तक क्लियर हुआ बेटा? Is this clear till now? चलो, so now I'm going to do the expression for the Ostwald dilution law. Very important law. Okay, so we will be doing the Ostwald dilution law. अब इस लॉ के अकॉर्डिंग हम सपोज कर लेते हैं, आई एम टेकिंग सम ऑफ द वीक इलेक्ट्रोलाइट ए बी एंड दैट गेट्स डिसोसिएटेड एज ए पॉजिटिव एंड बी नेगेटिव. ओके, लेट सपोज आई हैव टेकन सम ऑफ द वीक इलेक्ट्रोलाइट ए बी, ओके, विच गेट डिसोसिएटेड एज ए पॉजिटिव एंड बी नेगेटिव इन द एक्वा सॉल्यूशन. अब अगर मैं इनकी इनिशियल कंसेंट्रेशन देखूं, if I see their initial molar concentration, initially जब मैंने लिया होगा तो मैंने AB लिया होगा, let it be having the initial concentration C, okay? जब AB बना होगा उस point पे A positive और B negative की जो concentration होगी it will be zero, okay? But when the equilibrium is established, at that point their concentrations they will be changed, okay? अब इस सी में से ये ए बी का कुछ पार्ट जो है वो डिसोसिएट हो गया होगा सी में से, वन माइनस अल्फा. ओके, नाउ दिस इज द कंसेंट्रेशन एट इक्विलिब्रियम. सी में से उसका कुछ पार्ट जो है वो डिसोसिएट हो गया होगा, दैट विल बी वन माइनस अल्फा. ओके, क्योंकि इसमें वीक इलेक्ट्रोलाइट है. ओके, तो वन माइनस डिग्री ऑफ जो डिसोसिएशन आएगी वो वन से कम ही आएगी, तो इसलिए मैं इसको वन में से माइनस करके बता रही हूँ. एंड their concentration will be C alpha and C alpha. Okay, now if we apply the law of chemical mass action or chemical equilibrium, तो K किसके equal आएगा? इसकी concentration into इसकी concentration divided by this concentration at equilibrium. This is going to give you the K, that is the equilibrium, chemical equilibrium. Okay, so it will be C square alpha square over C into 1 minus alpha. यही आएगा जब हम brackets open कर देंगे, C square alpha square C 1 minus alpha. तो C के साथ C cancel हो जाएगा, it will be C alpha square over 1 minus alpha. Okay. यहां तक क्लियर हो गया? ओके, फॉर द डिसोसिएशन ऑफ वीक इलेक्ट्रोलाइट, वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिसोसिएशन के लिए अल्फा की वैल्यू आएगी वो बहुत कम आती है. ओके, दैट इज वेरी वेरी लो. सो कैन आई नेग्लेक्ट वन माइनस अल्फा एंड आई कैन कंसिडर दैट रफली अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू वन. तो वन माइनस अल्फा को मैं क्या वन लिख सकती हूँ, क्योंकि अल्फा की वैल्यू बहुत बहुत स्मॉल आएगी फॉर द डिसोसिएशन ऑफ द वीक इलेक्ट्रोलाइट. ओके, तो 1 माइनस अल्फा विल बी 1 फॉर मी अप्रोक्सीमेटली. सो फ्रॉम हेयर आई गेट के इज इक्वल टू सी अल्फा स्क्वायर. तो यहां से यही बनेगा, इस पूरे फैक्टर को मैंने 1 कर दिया. ओके, दिस होल फैक्टर इज 1. सो कैन आई कैलकुलेट अल्फा फ्रॉम दिस? सो इट विल बी केमिकल इक्विलिब्रियम डिवाइडेड बाय कंसेंट्रेशन सी. ओके, एंड वी कैन ऑल्सो चेंज दिस इन टू अनदर फॉर्म. The concentration C is also equal to 1 by V. Okay, the concentration C is also equal to V. 1 by V ke equal hoga ye. If we are taking 1 mole of electrolyte. Okay, so the expression will be changed like this. तो अगर आपको वॉल्यूम दिया तो आपने ये एक्सप्रेशन यूज करना, अगर आपको कंसेंट्रेशन दिया तो आपने ये एक्सप्रेशन यूज करना. इज दिस क्लियर? ओके, so in case of weak electrolytes the degree of ionization or degree of dissociation
okay, it is inversely proportional to the square root of the molar concentrations. Square root of the molar concentration नहीं होगा क्योंकि k तो constant है, that is the ionization or dissociation constant. तो जो आपका अल्फा है that will only depend on the molar concentration and वो भी उसका इनवर्स. ओके, बिकॉज k हेयर इट रिप्रेजेंट्स द आयनाइजेशन कॉन्स्टेंट. कॉन्स्टेंट है तो उसकी वैल्यू जो है वो कॉन्स्टेंट है, ठीक है. और इट विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ द वॉल्यूम, ठीक है. तो इन बोथ वेज वी हैव गिवन द डेफिनेशन फॉर द ऑस्टवर्ल्ड डाइल्यूशन लॉ, वेयर वी सेड दैट द डिग्री ऑफ आयनाइजेशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ सी. ओके, एंड आइदर इट विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ द वी. यहाँ पर इनवर्स रिलेशन है, यहाँ पर डायरेक्ट रिलेशन. ओके, इफ वी आर हैविंग एनी एसिड और बेस तो ये एक्सप्रेशन के ए के बी में चेंज हो जाएगा, सिमिलरली के ए के बी, राइट. सो वी विल बी टेकिंग द डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट ऑफ एनी एसिड और बेस. नाउ व्हाट आर द लिमिटेशन ऑफ दिस ऑस्टवर्ल्ड डाइल्यूशन लॉ, इस ऑस्टवर्ल्ड डाइल्यूशन लॉ की क्या लिमिटेशन है. अब बार बार आई एम सेइंग वीक इलेक्ट्रोलाइट्स, टेक वीक इलेक्ट्रोलाइट्स, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स का क्या होगा फिर. ओके, व्हाट अबाउट द डिसोसिएशन इन केस ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट. सो दिस लॉ हैज नॉट टेकन इनटू अकाउंट द डिसोसिएशन ऑफ द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, कि अगर मैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ले रही हूँ तो उनके केस में अल्फा जो है वो कैसे रिस्पॉन्ड करेगा. ओके, व्हाट विल बी दिस लॉ इन केस ऑफ द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स. सो दिस इज द लिमिटेशन ऑफ दिस लॉ. यस, clear to each and everyone till now. ठीक है, तो वेन एवर वी आर गोइंग टू रिप्रेजेंट द इक्विलिब्रियम, सो ही हैज ओनली और द लॉ हैज ओनली कंसिडर दैट फॉर द वीक इलेक्ट्रोलाइट, कि वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में ये इक्विलिब्रियम सिचुएशंस होंगी तो हम कैसे उसको रिप्रेजेंट करेंगे. ओके, so I am explaining limitations. Raman, see, we are confined in this law with the weak electrolytes. पहले मैंने ये बताया कि initial molar concentration ये होगी, जब equilibrium का point आएगा तो उसकी molar concentration कैसे change हो रही है, how the relation of degree of ionization it is related with the equilibrium constant. Okay, so ये हमने सारी चीजें derive की है at the end. But यहां पर हमने ये बात क्यों नहीं की कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में ये सारी चीजें कैसे वेरी करेंगी. ओके, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में तो इक्विलिब्रियम होता ही नहीं है, इट इज नॉट एस्टेब्लिश्ड, क्योंकि प्रोसेस जो है वो बहुत फास्ट है, सारे के सारे आयन्स जो है वो डिसोसिएट हो गए. ओके, सो देयर इज नो सच सिचुएशन ऑफ इक्विलिब्रियम इन केस ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट. तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे फिर, ठीक है. सो दिस लॉ हैज नॉट कंसिडर्ड एनीथिंग फॉर द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, हाउ द इक्विलिब्रियम विल बी एस्टैब्लिश्ड इन दैट. इज दिस क्लियर? यस, इज दिस क्लियर? ओके, नाउ राइट डाउन वन न्यूमेरिकल. एक न्यूमेरिकल लिखिए, राइट डाउन वन न्यूमेरिकल. व्हेन 0.1 मोल ऑफ अमोनिया इज डिसॉल्वड इन वाटर, when 0.1 mole of ammonia is dissolved in water to make 1 liter of solution, to make 1 liter of solution, the OH negative concentration of the solution, the OH negative concentration of the solution is 1.34 into 10 raised to the power minus 3 molar, 1.34 into 10 raised to the power minus 3 molar. You have to calculate the Kb for ammonia. You have to calculate Kb for ammonia.
राइट. सो के बी के एक्सप्रेशन के लिए आई नीड अल्फा एंड आई नीड सी. तो मुझे ये दोनों चीजें चाहिए, एक तो मुझे अल्फा चाहिए, एक मुझे सी चाहिए. सी दी हुई है उन्होंने, दे हैव गिवन 0.1 मोल. ठीक है, तो आपको मोलर कंसेंट्रेशन दे हैव गिवन यू 0.1. व्हाट अबाउट अल्फा? अल्फा इज द डिग्री ऑफ आयनाइजेशन, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन. ठीक है, राइट. आपने कितना टोटल लिया था या कितने मॉलिक्यूलर कंसेंट्रेशन ली है और कितने आपके आयन्स जो है वो फॉर्म हुए हैं. ओके, दैट विल बी गिविंग यू द अल्फा वैल्यू. सो द अल्फा विल बी इक्वल टू हाउ मेनी आयन्स दे हैव फॉर्म. अब देखो, अमोनिया को जब मैंने वाटर में डाला होगा तो नेचुरली इट गिव्स यू अमोनियम हाइड्रोक्साइड. यही दिया होगा इसने, इट गिव्स यू अमोनियम हाइड्रोक्साइड. सो हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट द अमोनियम हाइड्रोक्साइड की कंसेंट्रेशन. ठीक है, तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितनी जो है वो आपके बने, आयन्स जो है वो कितने बने हैं. तो the ions they are formed is 1.34 × 10⁻³. total aapne kitna liya tha, 0.1 mole liye the. okay, so this is going to give you alpha. ab yahan se aapka alpha aa gaya, aapke paas c bhi hai. use this expression and find the value of kb quickly. expression use karo aur alpha ki value batao. So according to the numerical, what we have to do is, since according to the law we have to calculate the value of Kb. ठीक है, तो ये expression हम use करेंगे यहाँ पर. We will be doing the square. ठीक है, दोनों तरफ square कर देंगे, so we will be getting this. So alpha square into c is equal to Kb. तो आप यहां से जब सॉल्व करोगे यू विल बी गेटिंग 1.34 × 10⁻²− का स्क्वायर इनटू 0.1, दैट विल बी गिविंग यू केबी. ठीक है, तो जब आप उसको सॉल्व करोगे यू विल बी गेटिंग 1.8 × 10⁻²− ओके, 1.8 × 10⁻⁵. Is this clear? ठीक है बेटा, चलिए write down one more numerical for the homework if you can. थोड़ी सी calculation है उसमें. A weak monobasic acid is found to be 4% ionized. The ionization is given to you 4%. Again, concentration is given to you 0.1 mole. ठीक है जी. You have to find the value of ionization constant. You have to find the value of ionization constant. So let's take any of the monobasic acid as HA. अब इस HA की आपने ionization represent करनी है as H positive and A negative. ठीक है, तो वही सारा expression आ जाएगा जो मैंने अभी आपको बताया था, H positive A negative का. ओके, तो यहां पर सपोज क्योंकि जो इसकी कंसेंट्रेशन है डैट इज 0.1, डैट इज द टोटल कंसेंट्रेशन. सी की वैल्यू है. ओके, सो एच पॉजिटिव एंड ए नेगेटिव जो है वो आपके पास कैसे आएगा और हाउ यू विल बी फाइंडिंग. सो यू विल बी डूइंग एच पॉजिटिव ए नेगेटिव डिवाइडेड बाय कंसेंट्रेशन ऑफ एच ए. तो 4% आयोनाइज है तो 4/100 कर लेना है उसको. अल्फा की वैल्यू आ जाएगी आपकी 4/100. ठीक है, तो 4/100 इज अल्फा अल्फा एंड यू विल बी डिवाइडिंग दिस विद द कंसेंट्रेशन ऑफ एच ए. इसको सॉल्व करके देख लेना. ठीक है,
नहीं हुआ तो देन वी विल बी डूइंग इट टुमारो. जो भी हमने डिराइव किया है वही आएगा, सी अल्फा सी इनटू 1 माइनस अल्फा. इसी एक्सप्रेशन में हमने सारी वैल्यूज पुट करनी है. यू विल बी पुटिंग ऑल द वैल्यूज इन दिस एक्सप्रेशन. ओके, सी अल्फा इंटू सी अल्फा डिवाइड बाई सी इंटू 1 माइनस अल्फा. चलिए सॉल्व कर लेना, नहीं होगा तो देन वी विल बी डूइंग इट टुमारो.